हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम एक नया शूज़ लेके आए हैं। एडिडास का स्टडी एम रनिंग शूज़ है एंड हमने इसको 9 नंबर में ब्लू कलर में ख़रीदा हुआ है पेयर इसका। एंड इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी अगर आपको ख़रीदना हो। उससे पहले हम आपको दिखा दें इसकी एमआरपी फ़िलहाल 5599 रुपीज़ है, बट हमने अंडर सेल लिया था तो 1800 रुपीज़ में हमें प्लाजा। चलो हम अब अनबॉक्स करते हैं। एंड बॉक्स खोलते ही हमें मिलेगा ब्लू, वाइट एंड येलो 3 कलर का कॉम्बिनेशन। जहाँ पे हम इसके मटेरियल की बात करें तो जो येलो कलर का मटेरियल आउटर सोल है वो हार्ड है थोड़ा, एंड मिड सोल जो वाइट कलर का है वो रबड़ का बना हुआ है। एंड जो अपर ब्लू कलर का जो आपको था वो थोड़ा कपड़े का स्ट्रेचिंग मटेरियल है एंड वो थोड़ा स्ट्रेच होता है तो उससे अपना जो पैर है वो कंफर्ट करता है। एंड ब्लैक कलर का जो पीछे आपको ये एडिडास की ब्रांडिंग के साथ ये डिज़ाइन दिख रहा है, ये डिज़ाइन के लिए लगा है। थोड़ा हार्ड है बट स्टिल ये डिज़ाइन के लिए है तो डिज़ाइन पर्पस सॉल्व कर रहा है। एंड जो इसका मिड सोल है उसको इन्होंने रबड़ के साथ एक ब्रांडिंग दिया, क्लाउड फॉर्म रबड़ मटेरियल है बट इन्होंने उसको क्लाउड फॉर्म बोला है। एंड पकड़ने से फील होता है कि अच्छा मटेरियल है। एंड जो ऊपर की तरफ देख रहे हैं आप, देखिए 9 नंबर मैंने शूज़ लिया है। एंड मुझे ये शूज़ काफ़ी अच्छा लगा तो मैं तो रिकमेंड करूँगा अपनी तरफ से आपको ये शूज़ लेना चाहिए। एंड फिर आपकी मर्ज़ी है, आप एक बार रिव्यू पूरा देख लो। एंड जो इसके नीचे का जो सोल है वो येलो कलर का बहुत हार्ड सोल है थोड़ा, जिसको अपने वाइट कलर का जो मिड सोल है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, तो उसका जो पर्पज़ है उसके लिए उसको हार्ड बनाएंगे। एंड अब हम इंसोल की बारे में बात करें तो इंसोल का जो नीचे का पोर्शन है वो ब्लू कलर का एंड अपर पोर्शन ब्लैक कलर का है। दूसरे में भी आपको दिखाता हूँ, सेम एडिडास की ब्रांडिंग के साथ ऊपर का इसका कलर ब्लैक है एंड जो नीचे की तरफ है वो ब्लू कलर का है। एंड इसमें कुछ नंबर लिखे हैं जिनसे कोई मतलब नहीं हमें। एंड इसका जो थिकनेस है वो भी ठीक ठाक है थिकनेस, जो आप जब शूज़ पहनते हैं तो फील अच्छा होता है। मैंने इसको 2 दिन यूज़ करके शूज़ देखा है, देन उसके बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। एंड उसके बाद मैं दूसरे का भी आपको दिखाता हूँ। सेम सेम उसका भी यही है, ऊपर का जो ब्लैक कलर का पोर्शन एडिडास की ब्रांडिंग एंड बैक साइड का जो नीचे की तरफ ब्लू कलर का पोर्शन एंड सेम कुछ नंबर्स लगे हैं। एंड इसके अंदर का जूते के अंदर देखें तो स्ट्रेचिंग के बारे में बात करते हैं तो स्ट्रेचिंग भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। एंड जो इसके माइनर स्ट्रेचिंग कोई इशू नहीं दिख रहे हैं मेरे को, कुछ भी ऐसा नहीं लगा कि कट पीस वाला शूज़ है, ऐसा कुछ नहीं है। फ्लिपकार्ट के थ्रू लिया, अच्छा शूज़ मिला। एंड 10 दिन का रिप्लेसमेंट भी है, रिफंड भी है, आप ले सकते हैं। अभी आप देखिए अंदर की तरफ स्टिचिंग भी बिल्कुल बढ़िया है एंड कुछ लिखा है यू डे, पता नहीं क्या लिखा है उसको। एंड अभी देखिए दोनों शूज़ को देखो फिर, ये देखो बहुत ही प्यारे लग रहे हैं, अगर आप पहनते हैं दूर से बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। एंड इसका जो नीचे का सोल है येलो थोड़ा हार्ड है बट स्टिल मैं इसको क्रिटिसाइज नहीं करूँगा, बढ़िया शूज़ है। क्योंकि इस नीचे का हार्ड रहेगा तभी हम मिड सोल को प्रोटेक्ट कर पाएंगे। एंड इसका जो ऊपर का मटेरियल है ब्लू कलर का जो आपको दिख रहा है, ये मटेरियल मुझे स्ट्रेचिंग कपड़ा टाइप का, क्लॉथ तो नहीं बोलेंगे, थोड़ा हार्ड है बट स्टिल ये मिक्स लग रहा है मेरे को, स्ट्रेच हो रहा है। आपका अगर चौड़ा पैर है तो आप इसको आसानी से पहन सकते हैं एंड आपको फील नहीं होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, कोई डाउट है तो कमेंट करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू सो मच।